विकास शाळा वर्षीय विद्यार्थिनीवर शाळेच्या शिक्षिकांकडून झालेल्या लैंगिक अत्याचाराचे तीव्र प्रसाद उमटलेले आहे मंगळवारी संतापलेल्या पालकांनी शाळेच्या बाहेर उग्र आंदोलन करून शाळा बंद करण्याची मागणी केली आहे अनेक मुलींवर सही शिक्षिकां देखील लैंगिक शोषण शो, झाल्याचे आरोपी पीडिताच्या मुलाच्या भावाने केले आहे नालासोपारा पूर्व संतोष भवन येथील यादुवंशी विकास अंग्रेजी शाळा ही आरोपी अमित दुबे हा शाळेचा शिक्षक आहे तसेच तो वलयपाडा येथील उज्वल नावाचा खाजगी क्लासेस देखील चालवायचा दुबे ह्यांनी शाळेचा चौदा वर्षीय विद्यार्थीवर सतत पाच महिन्यापासून पासून लैंगिक अत्याचार करत असल्याचे प्रकरण उघडकीस आले आहे या जे विद्यार्थिनी धमक तो शाळेच्या आणि क्लासेस वर्गात पीडिताच्या कुटुंबांना पोलीस ठाण्यात तक्रार दाखल केली आहे पेलार पोलिसांनी आरोपीला शिक्षक अमित दुबे याला अटक केली आहे मात्र या प्रकरणी समजतात मंगळवारी सकाळी संताप पालकांनी शाळेच्या बाहेर उग्र निर्देशन करून शाळा बंद करण्याची मागणी केली आहे शाळेच्या व्यवस्थापकांकडून पीडित मुलींना आरोप केले आहे की के शिक्षकांकडून मात्र होणारा असलेल्या सांगून असे दुर्लक्ष केले आणि पीडितेला गप्प बसण्यासाठी सांगितले असे आरोप मुला मुलीच्या पालकांनी केले आहेत यावेळी या मोठा पोलीस बंदोबस्त देखील ठेवण्यात आला होता अनेक मुलींवर लैंगिक शोषण आरोप पीडिताच्या मुलाच्या भावानी केले आहेत व्यवस्थापाच्या नावावर गंभीर आरोप केले आहेत यापुढील शाळेच्या वीस ते पंचवीस मुलीवर लैंगिक अत्याचार करण्यात हे देखील आरोप केले आहेत शाळेच्या शिक्षिका देखील या अत्याचाराच्या बळी पडून असून त्यांनी शाळे शाळा सोडण्याची त्यांनी सांगितले होते मात्र बहिणी माझ्या बहिणीच्या शाळेत बेशुद्ध पडल्या पडली मात्र शाळेचे ह्या प्रकरणी दडपण दर, करून आरोपीला पाठीमागे घेतला त्यामुळे शाळेच्या व्यवस्थापकावर गुन्हा दाखल करावा ही मागणी आणि शाळा बंद करण्याची मागणी केली आहे पोलिसांनी आरोपीला अमित दुबे भारतीय कलम अ तसेच लैंगिक अत्याचार पासून पोस्कोचा कलम चार पाच आणि आठ आणि बारा अन्य गुन्हा दाखल करण्यात आले आहे सध्या शाळेच्या परिसरात तणाव तणावचे वातावरण असून पोलिसांनी मोठा बंदोबस्त ठेवला आहे तरी पालकांनी आणि पीडितेच्या भावानी आरोप केले तर शाळेच्या व्यवस्थापकांवरही गुन्हा दाखल केले पाहिजे अशी मागणी जोरात आता घेत आहे बिरो रिपोर्ट न्यूज जंक्शन टीव्ही नाला सोपारा दिव्यांश तीन तीन से चार दिन हो रहा है मेरी बहन एक दिन स्कूल घंटा हो मेरे को बुलाय नाही डेढ़ घंटे बाद जब छुट्टी हो जाती है मेरी बहन आती नहीं मैं आने वाला रहता हूँ तो फिर मेरे कोई लोग बताते हैं आने के बाद कि तुम्हारी बहन बेहोश है उसको कुछ हिस्टीरिया हो गया है कुछ तो हो गया कभी उसको बीमारी ऐसा कुछ था नहीं बेहोश हुई तो हम लोग बोले ठीक है कुछ हुआ रहेगा बेहोश हो गई हम लोग बोले हॉस्पिटल लेके चलते हैं बोले हॉस्पिटल नहीं हॉस्पिटल नहीं हॉस्पिटल मन लेके जाओ आप लोग घर पे जाओ कुछ तो हुआ रहेगा कुछ हो रहा है पानी वानी पिलाओ ठीक हो जाएगी ठीक नहीं हो रही थी हॉस्पिटल लेके गए हम लोग ये लोग ऐसा क्यों बोल रहे हॉस्पिटल में लेके जाओ हॉस्पिटल लेके गए मेरी बहन लेकेश थी पूरा जब होश में आई पूछे तो स्कूल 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 में दीपाली बता रही थी कि ऐसा ऐसा सर एक ज्यादा बताई उसके बाद जब वो बताई तो उसको डांटे की और बता और क्या हुआ उसको डांटे तो बेहोश हो गई सर का नाम है अमित दुबे अमित दुबे अमित दुबे बेहोश हो गई उसके बाद उसको हम क्या नाम था हॉस्पिटल के भाई बालाजी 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 हॉस्पिटल में एक दिन वो भर्ती थी उसके बाद जब वो ठीक हुई वो हमें बताई डॉक्टरों को भी उसने बताया तो हम लोगों ने जाके उधर एफ किया एफ में बताया की जो मैनेजमेंट है स्कूल का उसको सारी नॉलेज थी सब कुछ पता था विकास यादव जो स्कूल के ट्रस्टी है उनका ही स्कूल है ये और सतलाल जी सतलाल जी हमारे घर पे आए उनको लगा कि कुछ ऐसा नहीं है उन्होंने हमसे पूछा बताया उनको जब पता चला की रेप इतना बड़ा हो वो हो चुका है तो उन्होंने बोला तो कि जो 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 कोशिश की आपको कुछ पता है चौकी पे मत जाओ आपस में सलट लेते हैं समझ जाते हैं कुछ है ऐसा है तो स्कूल में देखेंगे उसको हम लोग निकालेंगे इन्वेस्टिगेट करेंगे मैं दो साल से कंप्लेन कर रहा हूँ दो साल पहले हम लोग भी पढ़े स्कूल में हम लोग जब तेज में थे टीचर को ऐसा लड़की को ऐसा छूना कहीं बैड टच करना गुड टच करना लड़कों से ऐसा बात करना जैसे लुखे भी नहीं करते ऐसा करना आरोप लगते आ रहे हैं टाइम तो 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 में मैनेजमेंट में हम लोग मैं सेकंड स्टैंडर्ड से स्कूल में पढ़ रहा हूँ 2022 तक 2023 तक 2023, तक, 2023 में मेरा दस भी निकला इधर से 2023 के बैच में हम लोग उसको कंप्लेन करने के बाद जो लोग क्या बोलते हैं कि मेरे हमारा सब परफेक्ट है आप अपने लड़की का देखो ऐसा देखो मेरे को मारा उल्टा मेरे को बर्दाश्त नहीं हुआ तो मैं उसको बोला कि सर आप गलत करो मैं चौक जाएगा कंप्लेन करेगा तो लोग मेरे को मारते बोलते कि ऐसा कम्प्लेन करने की क्या जरूरत है छोटा सा बात है तुम्हारी बहन का ही नाम खराब होगा ये होगा वो होगा लड़के का क्या है लड़का तो बच जाएगा लड़की का ही नाम खराब होता है मैं आपसे बताता हूँ मेरे को नाम पता चला है लेकिन मैं बोलूंगा नहीं इधर बीस से पच्चीस ज्यादा लड़कियों के साथ ऐसा हुआ है लेकिन कोई पेरेंट्स बोलने को तैयार नहीं बदनामी के डर से स्कूल वाले डरा इस डर से कोई बोलने को तैयार नहीं स्कूल चौकी पे उनको पकड़ा उस मिस के साथ भी मोड़ा का केस हुआ है स्कूल छोड़ के चली गई है ना, नाम नहीं नाम नहीं, नहीं बताऊंगा मैं बोले स्टेशन में पुलिस ने कंप्लेन किया तो मुझको बदनाम करके मुझको छोड़ दिया ने जाते जाते मेरे को बोला मैं चाहता हूँ की जो मैनेजमेंट है उसको छोड़ दिया है मुझे तो वहाँ वह चौकी पे तो बोला गया कि मैनेजमेंट पे आप भी ऐसा बोले हो तो मैनेजमेंट भी नहीं छूटेगा लेकिन मैनेजमेंट छूट गया स्कूल वापस चालू हो गया माँ बाप को पता नहीं चला कि स्कूल में क्या हुआ मांग ये है कि मैनेजमेंट को भी उससे कम सजाना हो मैनेजमेंट ज्यादा जिम्मेदार है मैनेजमेंट ने इग्नोर किया बातों को एफ आई आर एफ आई किया मैंने उसमें अमित दुबे अमित दुबे का नाम दर्ज कराया विकास यादव का दर्ज कराया और पूरे पूरे मैनेजमेंट पे केस कराया विकास यादव का भी मैंने नाम लिया पूरे पूरे मैनेजमेंट पे केस कराया बहुत लोग उनके और समर्थन में आए बहुत लोग ऐसा बोल रहे हैं कि स्कूल का नाम मत लो पैसा ले लो ऐसा करो वैसा करो दबा दो बात को स्कूल का नाम मत लो लेकिन मेरे को मालूम है मेरे सास में ले पा रहा जिस दिन से मेरे को गलत पता चला मेरे को मालूम है अगर मैं नारे तो जी के मेरा क्या मतलब है और विकास विकास बोलते हैं क्या पता है जाओ जो करना है कर लो पुलिस के जाना है जीजर जाना है जाओ कर लो ऐसा सीधा बोलता है ऐसा हुआ मैं पढ़ने वाला स्टूडेंट हूँ मैं पढ़ाई लिखाई करता हूँ ऐसा नहीं है लेकिन गलत हुआ पढ़ के क्या कर लोगे जब आपके परिवार के साथ गलत होगा आपके अगर बहन बेटियों के साथ गलत होगा तो आप पढ़ के क्या आज, क्या आज, लोगे? आज इनके भाई बहन के बहन के साथ में हुआ कल किसी और बहन बेटी के साथ में हुआ है इसको बंद कर दिया जाएगा गलती राय इस तो रह तो जाएगा स्कूल यहाँ पे चलने लायक नहीं है ज्ञान के मंदिर में लोग ऐसा घेला हरकत कर रहे हैं तो स्कूल चलने लायक नहीं है तो